जस गलबात दे सारे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। सारे नू अरविंद कौर दी प्यार भरी सत श्री अकाल जी। अज असी सारे नू दस्या भी होया है, मैनू कोई इंट्रोडक्शन की नहीं लोड़, किसी कोई पहचान कराने की लोड़ नहीं है। मैं स्ट्रेट वे आई रियली वॉन्ट टू इनवाइट मिशलिन स्टार शेफ विकास खन्ना, हु इज़ एन ऑथर, फिलेंथ्रोपिस्ट, एक्टिविस्ट एंड अ फिल्म मेकर। इन्ना कुछ वो कट्ठे किवें कर लेंदे ने, ये सारा कुछ सानू मौका मिलिया एंड आई एम फीलिंग रियली एक्साइटेड एंड ब्लेस्ड कि ये सारा कुछ इन्ना किवें कर लेंदे, ये पुछण दा सानू डायरेक्टली मौका मिलिया। सो प्लीज़ जॉइन मी टू वेलकम विकास खन्ना जी। हाँ जी, थैंक यू सो मच विकास, थैंक यू सो मच फॉर एक्सेप्टिंग दिस इनवाइट। प्लेजर जी, थैंक यू जी। मैं जिवें थानू दस्या सी, इह जस गलबात एक परिवार वांगण है, सो तुसी बिल्कुल भुल जाओ। मैनू लग रहा है तुसी बड़े सोहणे जे लिविंग रूम च बैठे होए हो, बट तुसी सोचो साडे घर आए हो एंड असी सारे इकट्ठे बैठे हुए हैं। बस दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ दिस शो। थैंक यू। सो विकास, रियली वी आर सो इंप्रेस्ड बाय वट एवर यू बीन डूइंग। और मैं पता है कि गुरु की नगरी के विचों थोड़ा जन्म होया, एक सिंपल यू नो वेरी हम्बल फैमिली दे विच। पर प्लीज़ मैं चाहवागी कि गल उतों शुरू कर दें कि प्लीज़ टेक अस टू योर चाइल्डहुड। तो उत्थे कुछ भी एडवर्सिटी आई वुड लव कि सारे नाल शेयर करिए, जरा कि कोई छोटा बच्चा एक अफकोर्स होली सिटी अमृतसर पैदा होंदा है, तो अज करंटली इस वेले वो न्यूयॉर्क दे विच किन्ना कुछ कर रहा है। इस जर्नी वास्ते बहुत जरूरी है कि असी जरा जहाँ साढ़े दर्शन सारे बंदियां दे जिस उस गुरु की नगरी विच लै चलो सानू। हाय ठेठ पंजाबी बोलूंगा, विच कोई के वर्ड थोड़े मिस हो जाएंगे क्योंकि मेरी ठेठ अमृतसरी पंजाबी है। डजंट मैटर, तुसी जिस तरह कंफर्टेबल हो तुसी वो बोलो। मैं चंगा लगता है कि लोग कहते हैं कि जी तुम्हारी जो वाणी है ना वो बिल्कुल मेरे दादे वर्गी है या फिर नानी वर्गी है जो अमृतसर से थी। So it's like, you know, a very forgotten accent in a way. Loki wo accent ka pull rahe hai because saadi sari gurmukhi chi hoyi sari education. Ji. Mera pedaish Amritsar de vich hoyi. Ji. 1971 during India Pakistan war. Haan ji. So pehli photo se dikhayi meri puri se bahut emotional hai. Je paida hoya to doctor ne jab dekha na tab pehle Karachi bacche hunde si. Ji. Te wo jo doctor aaye unna di age mamma de doctor kise aaye te kehnde ke ade pair bilkul vinge hai. ਟੇਡੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਵਿੰਗੇ ਪੈਰ ਹੈ, ਇਹ ਤੁਰ ਨਹੀਂ ਸਕੇਗਾ ਬਾਕੀ ਬੱਚੇ ਵਕਣ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਘਬਰਾ ਗਏ ਤੇ ਬਾਕੀ ਕਹੇ ਕਿ ਮਜ਼ਾਕ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਇੱਕ ਮਿੰਟ 'ਚ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਭੂਤ ਵਰਗੇ ਪੈਰ ਹੈ ਇਹਦੇ। ਤੇ ਪੈਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਦੈਟਸ ਕਾਲਡ ਕਲੱਬ ਫੀਟ, ਇਟਸ ਅ ਮੈਡੀਕਲ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਵਿਚ ਨੀਡਸ ਲਿਟਲ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਐਂਡ ਕੈਨ ਬੀ ਕਿਉਰਡ। ਉਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਵੱਖਰਾ ਸੀ, ਨਾ ਇੰਟਰਨੈਟ ਸੀ ਨਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਸੀ। ਤੇ ਫਿਰ ਮੰਮਾ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਸੀਗਾ ਸੀ, ਮੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਟ੍ਰੇਨ 'ਚ ਲੈ ਗਏ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਦਿੱਲੀ। ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼, ਪਲੀਜ਼ ਡੋਂਟ ਫੋਰਗੇਟ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਡਿਊਰਿੰਗ ਇੰਡੀਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਰ। ਅੱਛਾ। 1971 ਦੀ। ਤੇ ਮੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨ 'ਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਲੈ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਪਾਪਾ ਦੀ ਭੂਆ ਗਈ ਸੀ, ਉਹ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੋਟੋ ਹੈ। ਸੋ ਫਸਟ ਪਿਕਚਰ 'ਚ ਇਜ਼ ਦੇਰ ਯੋਰ ਮਮ ਰਾਈਟ ਦੇਰ, ਦ ਫਸਟ ਪਿਕਚਰ। ਸੁਖਾ, ਲੈਟ ਮੀ ਸੀ ਦ ਫਸਟ ਪਿਕਚਰ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਜੋ ਸਵੈਟਰ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮੰਮਾ ਨੇ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਦੂਜੀ ਸਾਡੇ ਭੂਆ ਆ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਮ ਪਦਮਾ ਭੂਆ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਮੰਮਾ ਲੈ ਗਏ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਭੂਆ ਨੇ ਗੱਲ ਦੱਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਕਿ ਚੱਲ ਕੀ ਉਹ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤੁਰ ਸਕੇਗਾ। ਮੰਮਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜੰਮਿਆ ਨਹੀਂ, ਉਡਣ ਵਾਸਤੇ ਜੰਮਿਆ, ਉੱਡੇਗਾ। ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਮਾਈ ਮੋਮ ਹੈਡ ਮੋਰ ਫੇਥ ਇਨ ਮੀ ਥਰੂ ਆਊਟ ਮਾਈ ਕਰੀਅਰ ਦੈਨ ਆਈ ਹੈਡ। ਸੋ ਯੂ ਨੋ, ਮੇਰਾ ਚਾਈਲਡ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਬੱਚਾ, ਤੇ ਸਾਡਾ ਸਮਾਜ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵੱਖਰਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੁੰਦਾ। ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਸਿੰਪਥੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਹਾਏ ਸਾਰਾ ਵਿੰਗਾ ਜਾਂ ਮੁੰਡਾ ਕੀ ਕਰੇਗਾ। ਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਜੁਡਿਸ ਹੁੰਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕਿ ਵੇਅਰ ਨੋਬਡੀ ਵਾਂਟਸ ਟੂ ਬੀ ਅ ਫਰੈਂਡ, ਤਾਂ ਓਨਲੀ ਲਵ ਯੂ ਗੈਟ ਆਊਟਸਾਈਡ ਇਜ਼ ਸਿੰਪਥੀ, ਯੂ ਡੋਨਟ ਗੈਟ ਫਰੈਂਡਸ਼ਿਪਸ ਐਂਡ ਯੂ ਡੋਨਟ ਗੈਟ ਲਵ ਲਾਈਕ ਦੈਟ। ਸੋ ਬਟ ਆਈ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਫੋਰਚੂਨੇਟ। ਸਿੰਪਥੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਬੁਲੀ ਹੋਣਾ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ? ਬੁਲੀ ਹੋਣਾ ਯਾਦ ਹੈ ਬਹੁਤ, ਪਰ ਬੁਲੀ ਹੋਣ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ, ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕੋਈ ਅੱਜ ਤੋਂ 40-45 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੀਜ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਸੱਟ ਲੱਗੀ ਹੋਈ, ਇੱਥੇ ਸਾਰਾ ਕਤਾਰਾ, ਮਤਲਬ ਚਿਲਡਰਨ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਬਿਹੇਵ ਡਿਫਰੈਂਟਲੀ, ਯੂ ਨੋ, ਵੱਖਰਾ ਬੱਚਾ ਦਿਖਦਾ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਲੱਕੜ ਦੇ ਜੁੱਤੇ ਪਾ ਕੇ ਸਕੂਲ ਜਾਣਾ,
ਇਹ ਨਿਕਲ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇ, ਲੱਤਾਂ ਇੰਨੀ ਪਤਲੀਆਂ ਡਿਵੈਲਪ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਸੀ, ਐਂਡ ਡਾਕਟਰਸ ਡਿਡਨਟ ਨੋ ਵਾਟ ਟੂ ਡੂ, ਯੂ ਨੋ ਇਟ ਵਾਸ ਅ ਮੈਡੀਕਲ ਕੰਡੀਸ਼ਨ। ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਆਇਆ ਤੇ ਬੀਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸ ਨੇ ਮਾਰਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਦੌੜਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਅੱਜ, ਉੱਥੇ ਪੀਟੀ ਦੀ ਕਲਾਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੌੜਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਵਰਨਾ ਜਨਰਲੀ ਦੇ ਐਗਜ਼ੈਮ ਫਰੋਮ ਪੀਟੀ ਦੀ ਕਲਾਸ, ਹਾਂ ਪਰ ਟੀਚਰ ਨੇ ਮਜ਼ਾਕ ਕੋਈ ਮਸਖਰੇ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਲੋਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੇ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਵੀ ਦੌੜ ਕੇ ਦਿਖਾ, ਉਹ ਦੌੜਨ ਲੱਗਾ, ਨਾਲ ਹੀ ਡਿੱਗ ਪਿਆ, ਹੌਸ ਹੌਸ ਕੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਦੂਰੇ ਹੋ ਗਏ, ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਗੁੱਸਾ ਖਾ ਗਿਆ, ਤੇ ਫਿਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਚਾਂਟੇ ਮਾਰੇ ਥੋੜੇ, ਤੇ ਬੀਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਉਹ ਆਈਓ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਗੋਲ ਰੋਟੀ ਕੱਲਾ ਤੂੰ ਬਣਾ ਸਕਣਾ। ਸੋ ਐਂਡ ਦੈਟ ਗੇਵ ਮੀ ਪਾਵਰ। ਅੱਛਾ ਉਹ ਗੋਲ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦੀ ਬੀਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਇਹੋ ਜੀ ਕੌਣ ਬਣਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਗੋਲ। ਉਸ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਤੋਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਧਿਆਨ ਸੋਰਾ ਕਿਚਨ ਵੱਲ ਜਾਂ ਗੋਲ ਰੋਟੀ ਵੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ? ਬਿਕੋਜ਼ ਸਪੋਰਟਸ ਨਹੀਂ ਖੇਲ ਸਕਦੇ ਸਨ ਤੁਸੀਂ, ਤੋ ਚਿਲਡਰਨ ਹੂ ਕਾਂਟ ਪਲੇ ਸਪੋਰਟਸ ਦੇ ਆਲਸੋ ਆਰ ਨਾਟ ਵੈਰੀ ਸੋਸ਼ਲ, ਵਿਚ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਸੋ ਫੈਕਟ, ਮੀ ਕਿ ਜੀ ਜੋ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਬੈਠ ਕੇ, ਮਮ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ, because that was the only place where you could sit and you know it was the kithe baitho ਸੇਫ ਸਪੇਸ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ। chote karan was like you know those things, ਤੇ kitchen ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਸੋਈ ਦਾ counter, ਤੇ ਜਾਂ ਮੇਥੀ ਦੇ ਪੱਤੇ ਤੋੜਦੇ ਪਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠ ਕੇ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਟਰ ਛਿਲਦੇ ਪਏ ਹੋ, typical thing what was going on, ਜੀ ਤੇ ਉਹ ਪਰ ਮੇਰੀ ਸਪੀਡ ਘੱਟ ਤੱਕ ਸਪੀਡ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਓ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੀਡ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਚਾਹੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਉੱਥੇ, ਸਾਰੀ ਜਨਾਨੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ, ਆ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਾਕਾ ਕੰਮ ਬੜਾ ਤੇਜ਼ ਕਰਦਾ, ਰੋਟੀਆਂ ਦੇਖੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਲਦਾ, ਤੇ ਨਾ ਦੋਸ ਥਿੰਗਸ ਵਰ ਇਨਕਰੇਜਿੰਗ ਟੂ ਮੀ, ਆਈ ਯੂਸ ਟੂ ਫੀਲ ਕਿ ਆਈ ਐਮ ਇਕੁਅਲ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਤੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵਾਈ ਇਟਸ ਸੋ ਲਾਈਕ ਫੋਰ ਮੀ, ਇਫ ਯੂ ਸੀ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਵਾਟ ਆਈਵ ਡਨ, ਆਈ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਖੋਲ੍ਹਣਾ, ਵੱਡੀ ਕਿਤਾਬ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਸ਼ੋਅ ਆਉਂਦਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਜ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਬਿਕੋਜ਼ ਇਨ ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਦੀ ਓਨਲੀ ਪਲੇਸ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਨਾਟ ਜੱਜਡ, ਐਂਡ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਵੈਰੀ ਡਮ ਇਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਈ 'ਚ ਬਹੁਤ ਹੀ, ਪਰ ਇਨ ਯੂ ਨੋ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਤਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੋਟੇ ਮਾਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੇ ਸਾਰੇ, ਬਟ ਲੋਕ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਦੇ ਕਿ ਕਿਉਂ ਇੰਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਪੜ੍ਹਾਈ 'ਚ, ਕਿਉਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਕਿਉਂ ਲਿਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸਬਕਨ, ਕਿਉਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨਾ ਸਾਡਾ ਡਰ ਭਰਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਬੱਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਮੈਂ ਯੂ ਨੋ ਆਈ ਡੋਂਟ ਬਿਲੋਂਗ ਹੇਅਰ, ਆਈ ਐਮ ਇਨਫੀਰੀਅਰ, ਆਈ ਐਮ ਲੈਸ ਦੈਨ ਦੈਮ, ਬਟ ਆਈ ਨੈਵਰ ਯੂਸ ਟੂ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਇਟ, ਐਂਡ ਪੀਪਲ ਯੂਸ ਟੂ ਕੀਪ ਆਸਕਿੰਗ ਮਾਈ ਮੋਮ ਕਿ ਕਿਉਂ ਵੱਖਰਾ ਸਭ ਤੋਂ, ਮੇਰੀ ਮੰਮਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਇਹਦਾ ਨਾ ਸਾਰਾ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਵੱਖਰਾ ਰਿਹਾ ਸਭ ਤੋਂ, ਮੇ ਬੀ ਤਦੇ ਸੋਚ ਵੱਖਰੀ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਟੇਢੀ ਸੋਚ ਹੈ, ਮੰਮਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵਿੰਗੀ ਸੋਚ ਹੈ ਇਹਦੀ, ਸਾਈਕਲ ਵੀ ਵਿੰਗਾ ਇਹਦਾ, ਤੁਰਦਾ ਵੀ ਵਿੰਗਾ, ਦੰਦ ਵੀ ਵਿੰਗੇ ਇਹਦੇ, ਇਹਦਾ ਬੀੜ ਬੀੜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪੰਜਾਬ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਬੀੜ ਹਾਂਜੀ ਬੀੜ ਵੀ ਉੱਚਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਵੱਖਰਾ ਮੁੰਡਾ। ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਫਰੋਮ ਦੇਅਰ ਮਾਈ ਆਈ ਆਲਸੋ ਅੰਡਰਸਟੂਡ ਦੈਟ ਮਾਈ ਜਰਨੀ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਗੋਇੰ ਟੂ ਬੀ ਈਜ਼ੀ, ਐਂਡ ਆਈ ਹੈਵ ਟੂ ਬੀ ਵੈਰੀ ਰੈਜ਼ੀਲੀਐਂਟ, ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿੱਦ ਫੜਨੀ ਪੈਗੀ, ਮੈਂ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਬਾਕੀ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਚੱਕਰ ਲਗਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸੇਂਟ ਫ੍ਰਾਂਸਿਸ ਸਕੂਲ ਦਾ, ਉਹ ਤਾਂ 5 ਮਿੰਟ ਲਗਾ ਲੈਂਦੇ ਸੀ, ਸੋ ਮੈਂ ਚੱਕਰ ਲਗਾਉਣਾ ਹੈ, ਵਿਕਾਸ ਮੈਨੂੰ ਅੱਧਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਕਦੋਂ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮਤਲਬ ਆਈ ਹੈਵ ਟੂ ਡੂ ਸਮਥਿੰਗ ਐਕਸਟਰਾ, ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹਰ ਕੰਮ 'ਚ ਦਿਖਦਾ ਹੈ, ਬਟ ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਉਹ ਅਹਿਸਾਸ, ਉਹ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕਿ ਆਈ ਹੈਵ ਟੂ ਡੂ ਐਨ ਐਕਸਟਰਾ ਮਾਈਲ? ਆਈ ਥਿੰਕ ਫਿਫਥ ਸਟੈਂਡਰਡ, ਫਿਫਥ ਸਟੈਂਡਰਡ 'ਚ ਮੈਂ ਫੇਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਥਰਡ 'ਚ ਫੇਲ ਹੋਇਆ, ਫੋਰਥ 'ਚ, ਫਿਫਥ 'ਚ, ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਲੱਗ ਕੇ ਪਾਸ ਹੁੰਦੇ, ਫਿਫਥ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਰਿਪੋਰਟ ਕਾਰਡ 'ਤੇ ਲਿਖਤਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮਕੈਨਿਕ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਵਾ ਲਓ, ਓਕੇ ਉੱਥੇ ਲੋਕ ਬੋਲ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਨਾ ਮੂੰਹ 'ਤੇ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮਕੈਨਿਕ ਨੂੰ, ਤਦ ਨਾ VCR ਚੱਲਦੇ ਸੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਅਤੇ ਪਾਪਾ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਸੀ ਵੀਡੀਓ ਟੇਪਾਂ ਦੀ, ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਮਕੈਨਿਕ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਲਾ ਲਿਆ, ਡਿਲੀਵਰੀ ਬੋਆਏ ਰੱਖ ਲਓ, ਇਹਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਦੀ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ, ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਇੰਨਾ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਟੋਪਰ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਧੱਕਾ ਲੱਗਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਫਿਰ ਫਿਫਥ ਕਲਾਸ 'ਚ ਅਸੀਂ ਸਕੂਲ 'ਚ ਕੱਢਤਾ ਮੈਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਨੰਬਰ ਘੱਟ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਨੰਬਰ ਤਾਂ ਘੱਟ ਆ ਗਈ ਸੀ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਐਸੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਮਾਤ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਸਕੂਲੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਤਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਕੂਲ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ, ਕੀ ਹੋਇਆ? ਉਹ ਮੰਨ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਕੂਲ ਦਾ ਐਸੇ ਯਾਦ ਕਰੋ, ਤੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਲਿਖਦੇ ਸੀ ਟਿਪੀਕਲ ਐਸੇ ਜੋ ਹੁੰਦਾ ਪੰਜਾਬ, ਮਾਈ ਮਦਰਸ ਨੇਮ ਇਜ਼ ਬਿੰਦੂ ਖੰਨਾ, ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਮਦਰ, ਸ਼ੀ ਕੁਕਸ ਫੋਰ ਮੀ ਵੈਨ ਆਈ ਗੋ ਹੋਮ, ਐਂਡ ਸ਼ੀ ਆਲਸੋ ਮੇਕਸ ਮੀ ਵੈਰੀ ਡਿਲੀਸ਼ੀਅਸ ਫੂਡ, ਮੈਨੂੰ ਹਾਲੀ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ ਜੋ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਸੇਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਖਦੇ ਸੀ, ਤੇ ਮਾਂ ਤਾਂ ਸਭ ਦੀ ਵੱਖਰੀ ਹੈ, ਕਿੱਡਾ ਕਿੱਡਾ ਦਿਮਾਗ, ਤੇ ਮੈਂ ਲਿਖਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਸਮਝਿਆ ਸੀ ਕਿ ਯੂ ਨੋ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਸੀ ਵੀ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਮਾਸੀ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਸੀ ਕਿ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਵੀਂ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਸਿੱਖੀ ਸੀ ਕਿ ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਲਿਖ, ਲੇਕਿਨ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕੋਈ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਇਮੈਜਿਨ ਕਰੋ, ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਲਿਖਤਾ ਕਿ ਬਿਕੋਜ਼ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਮਤਲਬ ਥੋੜ੍ਹੇ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਦੇਖਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮਾਵਾਂ ਦੁੱਧ ਪਿਲਾ ਰਹੀਆਂ,
मैं सोचता सी कि ए गरीब बच्चा नो कितों मिलेगी साफ रोटी वगैरह खान नो अगर कुदरत दूध नहीं देगी माँ नो। वाह मैं लिखता, मैं इतनी अकल भी नहीं सी, मैं लिखता, फिर टीचर ने क्या माफ़ी मांग, फिर उन्होंने मम्मा ने बुलाया, फिर मम्मा ने क्या कि उन्हें स्कूल नहीं पढ़ाना। फिर मैंने याद है मैं साइकिल पर सी तो मम्मा रिक्शा च, मम्मा जो गालां कड़न मैनू कहते बेशर्म बच्चा है नो तुम कार चाहो जी गल्ला करते हो वोगे, मतलब दैट्स लाइक यू नो इट्स स्टिल फिफ्थ स्टैंडर्ड इज योर लाइक 10 11 कोर्स इयर्स ओल्ड राइट। एंड अराउंड दैट टाइम ओनली तुसी यू नो थोड़े जेड़े वुडन शूज है मी यू नो अराउंड 12 इयर्स ओल्ड वो भी छुटे सो यू रैन फॉर द फर्स्ट टाइम डू यू रिमेंबर द फीलिंग हाँ कंपनी बाग है अमृतसर के बिच, उत्थे महात्मा गांधी का बुत तक है, उत्थे मम्मा मैं लेके गया सी क्योंकि मम्मा ने ना हाली डर सी कि घर मतलब ये दौड़, डॉक्टर ने कहा कि बिल्कुल ठीक हो गया नो डर पै गया विच इज वेरी नॉर्मल फॉर ऑफ चिल्ड्रन कोर्स लाइक दैट ऑफ कोर्स कि डर पै गया नो। तो उन्हें साढ़े चाइनीज जूते होंगे सी, तो जूते ना लक्कड़ के होंगे से चाइना तो आते थे, तो हैवी बहुत भारे होंगे सी, तो नाल रॉड्स वगैरह लगा के बहुत भारे होंगे, मतलब हमेशा पैर जख्मी रहते थे उन्हें, तो पैर भी वड्डे वड्डे हो रहे होंगे सी, जूते भी महंगे सी। टाइट तो मम्मा मैं राइट लेके गई कंपनी वाला, मम्मा ने कहा दौड़, तो मैंने लगा मैं डिग पना, मतलब एंड देन आई रिमेंबर मैंने ना उत्थे गोल चक्कर आ गया, उत्थे फाउंटेन होंगे सी पहले, हूँ तो बिल्कुल बिल्कुल ड्राई हो गया, तो उत्थे नवा नवा उन्होंने क्यारियां बनाइया सी, मम्मा ने कहा बच के खुला क्यारियां तो इस पास, एक एक चीज़ याद है आई दौड़, मैंने कभी नहीं भूलिया। मार्च का महीना सी, आई थिंक मार्च 30th और समथिंग, आई वॉज 12 और 13 ईयर्स ओल्ड एंड शी सेड दौड़ इट, एंड मैं कहना एक इंसान जिन्हें साढ़े देश में आज़ादी दवाई, आई रैन टूवर्ड्स अ मदर हु गेव मी द फ्रीडम एंड आई वॉज आई नेवर फॉरगेट रनिंग, आई नेवर फॉरगेट वाह दैट। सबने लगा कि ठीक है मतलब बड़ी हिम्मत की, पर लक की गल है, लोगों ने कहा कि पर यू नो यू ऑल्सो यू हर्ड सम स्ट्रेंज थिंग्स, लोग कहते कि देखो इनू लकड़ा दवा दो तुरेगा, बाकी बच्चे उक्कन पैरों का तो फायदा क्रचेस आगा नहीं, लाइक यू नो लाइक इट वॉज लाइक वैसाखी कहते हैं। तो मैं हाँ क्या, जी बट देर इज नो देर इज नो माई पेरेंट्स माई ग्रैंड मदर डिडंट हैव एनी सिंपथी, दे जस्ट हैड डिटर्मिनेशन, किस्मत की गल है बीजी कहते हैं अभी रब ना सोच सोच के घर बच्चे जमदा है, वो जे रब भी सोच के जमदा, जो जो घर वाले ध्यान रख सकते हैं उन्होंने बच्चे मिलते हैं, वो जे ए बच्चे बड़े वाह खास होंगे, आई स्टार्ट वाह फीलिंग आई एम स्पेशल, there was nothing special about me, I was an absolute idiot. टीचर ने मेरे एक बार याद है मैथ्स का एग्जाम होया था, टीचर ने पेपर वन डे क्लास होता ना कहने ला आई गिनती कर ला जीरो है ऐड कर ला जीरो ही बनता ना पूरे एग्जाम माय जीरो गॉड पर आई इट्स थिंक आई मीन थोड़ियां गल्लां सुन के ऑफ कोर्स यू नो वो मेरा दिल करता है असी ये सारियां गल्लां ना उन्हां नूं भेजांगे जिहड़ियां असी हुण कर रहे हां राइट नाउ वेयर यू आर बट प्लीज होल्ड ऑन टू योर थॉट्स बिकॉज़ वी गोइंग टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक एंड कम बैक वेलकम बैक वेलकम सारे का बैक भी स्वागत है ते विकास जी थोड़ा भी वंस अगेन थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर आई एम रियली ग्रेटफुल असी गल कर रहे सी कि तुसी वुडन शूज छोड़े बट देन मेरे दिमाग च आ रहा सी कि तुसी इवन कॉलेज ज्वाइन किते पहले करन तो पहले तुसी एक बैंकुएट हॉल या कुछ खोलिया वाज इट पैशन फॉर फूड और जिस तरह मैं हुण देख दिया थोड़ा पैशन फॉर सर्विंग व्हाट डिड कम अबाउट किस तरह है मोटिवेशन आई साढ़े घर के पिछे ना छोटी जगह आ गई सी, एक छोटा सा शेड हैगा सी उत्थे, ते एक ब्यूटी पार्लर सी, अच्छा उन्होंने होंदा नहीं जो 400 रुपये महीने का टिपिकल गली दे विच छोटी जी गली च, ते वो छड़ रहे सी, ते मैनू आइडिया आया मैं क्या इत्थे किटी पार्टी हाउस होना चाहिए था। मम्मा जानते जिस तरह क्योंकि ना अमृतसर के विच आई एम टॉकिंग अबाउट 1990s 1980s घर के विच लोगों ने किटी पार्टी हाउस खोले सी, जनानियों को ईजी होंदा सी, सस्ता भी मिलता सी खाना, जी प्राइवेसी रहती सी, कार वर्ग का काम होता सी, मतलब मैं हाउसेज वर गेटिंग स्मॉलर सो विमेन यूज टू गो किटी पार्टी वास्ते, तो मैं आइडिया बहुत चंबे क्योंकि बिकॉज माई ग्रैंड मदर वॉज एन अमेजिंग कुक, अच्छा तो बीजी कहते आइडिया बड़ा चंगा है, मतलब ऑफकोर्स बिकॉज आई यूज टू वर्क इन पापाज शॉप डिलीवरी बॉय फॉर टेपा जी वीडियो का जी सैट्स, जी बड़े छिपा आता जनानियों को, मैं क्या खोलना चाहिए सानू, फिर वी डिसाइडेड के जो मेन जो होंगे चंक ऑफ इन्वेस्टमेंट कितों आएगी, तो फिर असी एक स्कूल से असी खाना देंगे दे रिसेस के बिच भटूरे छोले ते पनीर पकौड़े, ओके बाहर कैंटीन वक्त नहीं लगे होंगे बाहरों आते लोग जी लाने जी वास्ते, वो जी असी करते सी,
ਤੇ ਮੰਮਾ ਨੇ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਭਟੂਰੇ ਬਣਾ ਕੇ ਠੰਡੇ ਮਤਲਬ ਸਭ ਕੁਝ ਵੇਖਦਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਗਰਮ ਦਾ ਪ੍ਰੋਵਿਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸੀ ਤੇ ਮੰਮਾ ਦੇ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਫੇਲਿਅਰ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚੇ ਆਉਂਦੇ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸੀ ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚੱਲ ਲੈ ਜਾ ਕੋਈ ਤੇ ਪਾਪਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਲੰਗਨ ਥੋੜੀ ਖੋਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੈ ਤੇ ਬੀਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਰਨ ਦੇਣਾ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਮੁੰਡਾ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਸ਼ੀ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਬੀ ਹੈਪੀ ਕਿ ਆਈ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਹੈਪੀ ਆਈ ਸ਼ੁਡ ਟੈਲ ਹਰ ਆਲ ਦ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਕਿ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੇ ਤੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਖਾਲੀ ਹੋਈ ਪਿੱਛੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿੱਟੀ ਪਾਰਟੀ ਹਾਊਸ ਖੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਬੇਸਿਕ ਫਾਈਨੈਂਸ ਇਹਦਾ ਸੀ ਫਿਰ ਉਹੀ ਸਕੂਲ ਜਿੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਮੰਮਾ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਨੂੰ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਕੂਲ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਫਾਰ ਮਨੀ ਐਂਡ ਆਲ ਤੇ ਮਿਸਿਸ ਬਾਵਾ ਨਾਮ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸਵੈਟਰ ਦੇ ਦਿਓ 850 ਦੇ ਕਰੀਬ ਸਰਦੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਤੇ ਮੰਮਾ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨੀਟਿੰਗ ਇੰਨੀ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੀਜੀ ਨੂੰ ਨੀਟਿੰਗ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਬਟ ਯੂ ਨੋ ਸ਼ੀ ਵਾਜ਼ ਓਲਡ ਪਹਿਲੇ ਬੀਜੀ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਸਵੈਟਰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸਾਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਤੇ ਸਭ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਸਵੈਟਰਸ ਆਪਣੇ ਤੇ ਅਭੀ ਲਰਨਡ ਆਈ ਲਰਨਡ ਹਾਊ ਟੂ ਨਿਟ ਓ ਰੀਲੀ ਸੋ ਸਵੀਟ 1990 ਦੀ ਗਰਮੀਆਂ ਦੀ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਮੰਨੋਗੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਅਰਵਿੰਦ ਜੀ ਮੈਂ 800 ਸਵੈਟਰ ਬਣਾ ਲਿਆ ਵਾਓ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਸਵੈਟਰ ਬਣਾ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਨਿਟਿੰਗ ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਿੱਥੋਂ ਕਿੱਥੋਂ ਕਰ ਚੁੱਕਨੇ ਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਲਾ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਂਹ ਦਾ ਬਾਰਡਰ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਨੀਲੇ ਰੰਗ ਦਾ ਸਵੈਟਰ ਐਂਡ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵੈਨ ਵੀ ਮੇਡ ਅਬਾਊਟ 10,000 ਰੁਪਏ ਉੱਥੋਂ ਸਾਡਾ ਮਿਲ ਬਣਿਆ ਉਹਨਾਂ ਅਸੀਂ ਕੜਾਈਆਂ ਪਤੀਲੇ ਬਾਰ ਦਾ ਸਾਈਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਪੈਲਿੰਗਸ ਅਲੱਗ ਹੁੰਦੇ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਉੱਥੇ ਲਾਰੈਂਸ ਗਾਰਡਨ ਨਾ ਰੱਖਿਆ ਲਾਰੈਂਸ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਠੀਕ ਲਿਖਤਾ ਤੇ ਗਾਰਡਨ GARDN ਕਰਤਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਵਾਟ ਮੈਮਰੀਜ਼ ਨਾ ਆਫ ਦੈਟ ਸਮਾਲ ਪਰ ਮਤਲਬ ਇੰਨਾ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇੰਨੇ ਯੰਗ ਏਜ ਵਿੱਚ ਐਂਟਰਪ੍ਰੀਨਰਸ਼ਿਪ ਕਿ ਹਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਲੈਟਸ ਡੂ ਦਿਸ ਆਈ ਵਾਸ ਟੂ ਮੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਘਰ ਸਾਡੇ ਆ ਕੇ ਖਾਣਾ ਬਣਾ ਦਿਓ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਯੂਨੋ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਖਾਣਾ ਬਣਾਏਗਾ ਕੀ ਇੱਜ਼ਤ ਰਹੇਗੀ ਸਾਡੀ ਯੂਨੋ ਪੀਪਲ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਆਸਕ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਆਪਸ ਲੋਕੀ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਪਰ ਬੀਜੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਪਲੀਜ਼ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਮੇਰਾ ਮੁੰਡਾ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਸ਼ੀ ਨੈਵਰ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਲਿਸਨ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੈਣ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਆਪਣੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਮੁੰਡਾ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਤੇ ਤੰਦੂਰ ਲਾਣਾ ਸਭ ਕੁਝ ਆਈ ਲਰਨ ਫਿਰ ਪਾਪਾ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬਰਥਡੇ ਤੇ ਇੱਕ ਨੀਲਾ ਤੰਦੂਰ ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਪਾਪਾ ਅਗੇਂਸਟ ਹੈ ਮੇਰੇ ਫਿਰ ਪਾਪਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਨੀਲਾ ਤੰਦੂਰ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਬਰਥਡੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕੀਤੀ ਨੀਲੇ ਤੰਦੂਰ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੰਦੂਰ ਦੀ ਰੋਟੀਆਂ ਟਿੱਕੇ ਸਭ ਕੁਝ ਕੁਲਚੇ ਸਭ ਕੁਝ ਲਾਣੇ ਆ ਗਏ ਸੀ ਐਂਡ ਦਿਸ ਵਾਸ ਆਲ ਬਿਫੋਰ ਕਾਲਜ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੇ ਮੇਰੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਆਇਰਲੈਂਡ ਗਏ ਆਇਰਲੈਂਡ ਸੀ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਇੰਨੇ ਸਿਆਣੇ ਕਿ ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲ ਲੈਂਦੇ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਨਾਲ ਹੀ ਬੋਲਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਆਏ ਇੱਕ ਵਾਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇਖਿਆ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਮਤਲਬ ਕਿੰਨੀ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਟ ਉਹ ਪੰਜ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਬਣਾਉਣੀ ਛੋਲੇ ਭਟੂਰੇ ਪਨੀਰ ਪਕੌੜੇ ਆਲੂ ਟਿੱਕੀ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਨੈਕਸ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ ਨਾ ਇੰਨੀ ਡੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਹੋਏ ਇੰਨਾ ਪੈਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਹੀ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਟ੍ਰੇਨਡ ਐਂਡ ਹੀ ਸ਼ੁੱਡ ਗੋ ਟੂ ਕਾਲਜ ਤੇ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਫਿਰ ਬੀਜੀ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ੌਕ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਗਰ ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇਖੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਗਏ ਸਾਰੇ ਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਗਏ ਬਟ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗਲੀ ਯੂ ਵਰ ਆਫ ਦਾ ਕਾਈਂਡ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੁਣ ਵੀ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪੈਟਰਨ ਜਿਹੜਾ ਓਬਜ਼ਰਵ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮਤਲਬ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇ ਤੇ ਫਿਰ ਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਯੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਰਾਈਟ ਅਵੇ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਐਕਸੈਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਸੋ ਵੀ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਇਟ ਲੇਟਰ ਟੂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਯਾ ਸੌਰੀ ਗੋ ਅਹੈਡ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਦਿੱਲੀ ਗਿਆ ਤੇ 5-star ਹੋਟਲ ਦੇਖਿਆ ਮੋਰੇ ਸ਼ੈਰਟਨ ਮੈਂ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੋਟਲਾਂ ਦਾ ਐਸਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਹੀ ਹੋਟਲ ਦੇਖਦੇ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਕ੍ਰਿਸਟਲ ਲਗਾ ਮੇਰੇ ਸਾਡਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਜਾਂ ਫਿਰ ਬੀਰਾ ਤੇ ਚਕਨ ਜੀ ਤੇ ਸਨ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੁਝ ਆਈਡੀਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਇਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਖਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਖਾਂਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਖਾਂਦਾ ਇਸ ਖਾਂਦੀ ਵੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਖਾਂਦੇ ਵੀ ਉਹ ਵੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦਾ ਯੂ ਨੋ ਬਿਲਕੁਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਦੇਖਿਆ ਉੱਥੇ ਖਾਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਵੱਖਰਾ ਮੈਂ ਰੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਕਦੇ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕਾਲਜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਾਲਜ 'ਚ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਾਣਾ ਬਣਾਉਣਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਦੇ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਅਸੀਂ ਯੂ ਨੋ ਬਿਕੋਜ਼ ਯੂ ਆਰ ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਪ੍ਰੀ ਇੰਟਰਨੈਟ ਅੱਜ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਕੁਝ ਵੀ ਗੂਗਲ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੈ ਐਂਡ ਦੈਨ ਆਈ ਵੈਂਟ ਟੂ ਦੇਅਰ ਕਾਲਜ ਵੈਲਕਮ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਕਾਲਜ ਉੱਥੇ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਬਹੁਤ ਰੋ ਪਿੱਟ ਕੇ ਐਕਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਂ ਏਸੀ ਹੋਟਲ ਖੋਲਣਾ ਵੱਡੇ ਹੋ ਕੇ ਮੈਂ ਇਹੀਓ ਦਿਮਾਗ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਉੱਥੇ ਕਿੱਟੀ ਪਾਰਟੀ ਹਾਊਸ 'ਚ ਏਸੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਸੀ ਪੈਸੇ ਇੰਨੇ ਘੱਟ ਚਾਰਜ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਏਸੀ ਉਸੀ 'ਤੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਜਿਹਾ ਏਸੀ ਹੋਟਲ ਖੋਲਣਾ ਕਿ ਬੀਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤੇਰਾ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਤੋਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਲੋਕੀ ਆਏਗੇ ਪਰ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਸੀ ਆਈ ਨੋ ਕਿਉਂਕਿ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਲੋਕੀ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲਦੇ ਸੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬੜੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਹੋ ਕੇ
दिस इज अमेजिंग बिकॉज रियली यू मेक मी फील सो, मतलब यू नो आई एम सो इमोशनल राइट नाउ टू हियर दिस स्टोरी, एंड आई एम श्योर कि मेरे होर जड़े गलबात दे व्यूअर्स भी सुन रहे हैं, बिकॉज वी नो कि कितने तुसी हुन पहुंचे हुए हो, एंड योर जर्नी इज सो हम्बल, एंड मैनू जरूर यू नो पूछण दी हुन मेरे ख्याल लोड़ भी नहीं है जितना तुसी एक्सप्लेन कर रहे हो कि हम्बलनेस जिहड़ी तुहाडी है वो इंटैक्ट है, वह कोई गुर है। आई मीन हम्बलनेस नहीं, हुन गुस्सा, तुसी हमेशा इन्ना काफी कुछ, गुस्सा है नॉट ओनली कि बट तुसी फास्ट फॉरवर्ड जो असी गल कर रहे सी, फास्ट फॉरवर्ड कि तुसी कलनरी स्कूल गए एंड देन यू रीच न्यूयॉर्क, यू नो बट वो भी उत्थे गलत किन्नियां ना है। सारी अचीवमेंट्स हैं। सॉरी कम न्यूयॉर्क अगेन। भी गलती तो नाल ही आया सी मैं। अच्छा आई वो भी डिडंट कर एनी प्लान्स नथिंग। ओके। पिछले अपने अपने बैंकुएट हॉल किटी पार्टी हाउस ना, मैं क्योंकि छत नहीं गई साडे कोल, मीह पैंदा सी ते बहुत प्रॉब्लम हुंदी सी, गेस्ट पैसे नहीं देंदे सी, किचन भी छत नहीं गई सी, ते असी यू नो टिपिकल पंजाबी स्टाइल से इलीगल छत बना ले पिछे, ते जिस टिपिकल वो इसे करते गली दे अंदर जगह सी, पर जगह फेमस बहुत हो गई सी क्योंकि खाना इन्ना रश, इन्नी भीड़ा। ते फिर एक दिन पुलिस ऑफिसर वगैरह आए, उन्होंने वो साया का दिन सी, बहुत रश सी शादियां का, ते पुलिस ऑफिसर वगैरह आए थे, पता नहीं की गल हुई, गुस्से हो गए, उन्होंने सारी छत्ता तोड़तियां मेरे, वो मेरे दिल से बहुत लगी गल। फिर मेरे भरा ने कहा कि देख तेनों अम्मा दुनिया को जाना है ना, ते तेनों छड़ना पेगा सब कुछ, है वड्डी छलांग मारनी पेगी, कैसे जावा मैं, क्योंकि मैं बहुत डिप्रेशन च आ गया सी कि पूरी छत्ता तोड़ के उन्होंने वो मेरी बेइज्जती की थी सारे सामने, वो इट्स नेवर फॉरगॉटन मी। और जो तुहाडी छत्ता टूटती है ना, तुहाडे जो सामने ते जो थल्ले डिग्गिया, थल्ले विआह दी तैयारी मैं कर रहा सी, वो शीशियां से डिग्गी छत, तो वो टूटन की आवाज हाली मेरे सपने कभी कभी आंदा कि किस तरह मैं उत्थे खड़ा, हाली आई वाज स्टिल यंग यू नो, आई वाज 28 29, मैं उत्थे चीका मारिया, पर सेलफोन नहीं है, गए पापा मम्मा कुछ से रोके ते गए सी सवेरे सवेरे, मैं चिल्ला रहा हूँ प्लीज ना तोड़ो, मेरे मेरे बहुत खून पसीने की, मेरी माँ की मेहनत है, मेरी दादी की मेहनत है, बट इट वॉज अ वेरी डिफिकल्ट मोमेंट फॉर मी। और टूटा ना सब कुछ, फिर मेरी फिर मैंने याद आया मैं रात ही गया हरिमंदर साहब, तो बाई चांस लेट हो गया, कि तुम्हें पता है कि मेन जो हो गया दरबार साहब तो दरवाजा बंद होता अंदर, तो मैं उत्थे बैठा रहा, फिर पालकी साहब पे बैठा रहा, फिर मैंने लगा कि मैंने ना लगता है कि मैनू एक वड्डी छलांग मारनी पेगी, यही चीज़ों ने लैके मैंने बाहर जाना। तो फिर मैं गया एम्बेसी जाके सब कुछ सच बोलता, मैं इस तरह मेरे नाल होया है, तो मैं अमरीका चलिया रियली इतने आके भी तुम्हें पता ही धक्के बहुत है, टू मेक इट इन अमेरिका इज नॉट ईजी ऑल्सो, इट्स अ वेरी या सो डिफिकल्ट सिटी, कमिंग टू न्यूयॉर्क स्ट्रगल इत्थे वाली शुरू होगी। इतने वक्री स्ट्रगल है, इतने स्ट्रगल बिल्कुल वक्री है, इतने देर नाउ यू वर अ प्रोफेशनल, लेट्स जस्ट रिवाइंड, नाउ यू वर ऑलरेडी ग्रेजुएट फ्रॉम कल्नरी स्कूल, टॉप टॉप कॉलेज, टॉप टॉप कॉलेज, कॉलेज नॉर्थन एंड ताज, ऑपरोज, वेलकम ग्रुप, लीला होटल, हाँ एवरीवेयर जी टॉप, टॉप दे उत्थे तुसी ट्रेनिंग कीती है और काम कीता है एंड देन यू आर हियर। हुन देन आई एम किस तरह हियर। दी स्ट्रगल शुरू हुई है? 2000 च आया मैं सर्दियां च दे करीब, 2 दिसंबर दे करीब आया, ते इट वाज अ टफ थिंग बिकॉज इट वाज अ न्यू जर्नी एंड आई डिडंट नो मेनी पीपल हियर। एक चोल ऑफ इंडिया हैगा सी रेस्टोरेंट मिड टाउन दे विच, उत्थे या आई मेरे रिमेम्बर। पापा दे बहुत वधे फ्रेंड काम करते सी उत्थे, मतलब जाके काम मंगना पैंदा सी हर जगह ते, मतलब समझ नहीं आंदी सी, एंड पीपल डिड नॉट अंडरस्टैंड कि तुसी ट्रेन शेफ हो, पर तुहानू नौकरी मिलदी है लॉन्ग आइलैंड च कि तुसी पोर्ट वाशिंगटन च आ जाओ बैंकुट है, मैं सवेरे सवेरे पहुंच गया, कहते जी ये सफाइयां करने वास्ते उन्होंने बुलाया, तो मैंने लगा मैं क्या इतने शुरू करना था, बॉटम तो शुरू करना है, इतने डिग्रियां शिग्रियां कुछ नहीं चलेंगी, फिर राइज फ्रॉम द बॉटम, फिर द 9/11 हैपेंड, अमेरिका चेंज्ड, सो यू ऑल्सो आई डिड ऑल दैट इन स्पाइट ऑफ ऑल द डिग्रीज। डिड मोर देन 30 जॉब्स, 28 जॉब्स तो मैं लिखे हुए हैं, बाकी तो लोगों ने भी हेल्प करना सी, कोई यूएन के केटरिंग करे वो हाथ बटाए, कोई कार आप वेबसाइट काम करता सी, तो जनानियां कहने साढ़े कार सफाई कर दो वीकेंड पे, वो सब कुछ। फिर अब तक एज मेरी फोटो है, छोटा जा मैं कुकिंग स्कूल खोला सी 23rd स्ट्रीट थे, वो भी अच्छा फेल हो गया, तो मतलब आई हैड डन सो मच, दीज आर द इवेंट्स आई यूज्ड टू डू, दिस इज द इवेंट फॉर हिज होलीनेस द दलाई लामा का जो बंदे आए सी तिब्बत, उन्होंने धर्मशाला अच्छा एंड मार्था स्टीवर्ट एवरी, एंड दिस इज हाउ एवरीथिंग वाज बिल्डिंग अप स्टेप बाय स्टेप, सो यू नो आई वाज गेटिंग अपॉर्चुनिटीज, बट आई वाज आल्सो, दिस इज जेम्स बियर्ड फाउंडेशन वेयर आई डिड माय फर्स्ट डिनर, दिस इज जेम्स ट्वेंटी बियर्ड, थर्ड ऑफ दैट्स कंसिडर्ड टू August बी लाइक Oscar Awards. It's like या that. And I'm actually doing Aloo di Tokri chaat and I'm putting scallops inside it.
एंड दिस इज द फर्स्ट टाइम पीपल एक्चुअली क्लैप्ड फॉर मी एंड दिस इज द जुनून स्पाइस रूम व्हिच ओपन दिस इज आई थिंक फोटो फ्रॉम 17 दिसंबर लेट मी होल्ड ऑन योर थॉट्स फॉर अ मिनट एंड अपने स्पॉन्सर्स नो याद करना पड़ेगा लेट्स कम बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक वेलकम बैक विकास कमिंग बैक टू आई नो आई विश आई हैड लॉट ऑफ टाइम थोड़े नाल गल करन नू बट मिशलन स्टार शेफ सारे थानू इस नाम से जानते हैं जबकि थोड़े होर बड़ी सारिया चीज़ा जड़ियाँ तुसी करते हो बट न्यूयॉर्क की गल हो रही सी इत्थे तक किवें पहुँचे लाइक थोड़ा जिहा एक्सपीरियंस वो दसो जदों थानू पहली बार पता लग्या होना है कि तुसी इस स्टैटस नू यू नो अचीव कर लिया विच इज़ यू नो सारे नू जरूर दस दिए मिशलन स्टार शेफ इस इंडस्ट्री के हिसाब नाल इट्स लाइक नोबल प्राइज फॉर अ फिजिस्ट और यू कैन से ऑस्कर फॉर अ मूवी सो इट्स लाइक रियली वे अप देयर इन दिस लाइन सो की लग रहा है उस वेले जो न्यूज़ मिली एक्चुअली मैं ना कॉलेज के विजय पढ़ रहा सी ते मैं एक बार टीचर ने पूछा सी क्योंकि गाइड सी मिशलन स्टार शेफ्स थी तो मैं टीचर ने पूछा कि ऐ की होंदा तो उन्हें कहा तू फिक्र ना कर तेरे वास्ते नहीं गा ओह माय गॉड तब इंडियन शेफ्स ने मिलता भी नहीं सी ना तब इट वाज लाइक नेवर इंडियन शेफ नेवर गॉटन इट आई एम टॉकिंग अबाउट 1991 आई नो दिस इज अ टफ क्वेश्चन बट आफ्टर दैट यू नो आई वाज ट्रेन्ड इन After America 2008 recession opened many restaurants, closed many restaurants, catering business. Bada kuch fail hoya, bada kuch pass hoya. But I was in France where I was training in a restaurant which was two Michelin stars. Achha. Othe chefs ne kafi besti kiti si ke desiyan da kaam nahi gas level te pahunchna. So 2008 end de vich I came back to New York 2000 I think 9 beginning. Te fir main kasam khadi si. उनको छोड़ नहीं फिर मैं कुछ नहीं किता उस टाइम पे आई ओनली फोकस्ड ऑन फाइंडिंग अ वे टू गेट द मिशलन स्टार हाउ डू वी रिफाइन इंडियन फूड टू दैट लेवल हाउ डू वी प्रेजेंट इट हाउ डू वी पुश इट हाउ डू वी प्रमोट इट मैं कुछ नहीं किता उस मेरा गैप इज लाइक अ ब्लैक होल मेरा सिर्फ वो है ना महाभारत अर्जुन का तीर मैं सिर्फ वही फोकस किया क्योंकि मैं लगता सी कि जब तक वो मेरे को वैलिडेशन नहीं होगी ना दे आर नेवर गोइंग टू टेक मी सीरियसली ग्लोबली And on October 4th, 2011, I got the call from Michelin Guide. And when I took the call, they said, "Ke, now you'll be called a Michelin star chef. You won it." But it took full generations after generations of hard work. And and it's huge. Aur us to baad tusi master chef ke osi period de, you know, it's very strange. October 5th. I got the Michelin star. October 22nd, MasterChef India aired. Okay. So within like 3 weeks, your entire life changed. Entire life. I'm not exaggerating. Right. Because after sometimes you couldn't go out in the open. You can't go in the public. It was like, Stop. And everybody wants to meet you. Everybody wants to say, and main kya banda to hi hu main jo 3 hafte pehle se hoya ki. नहीं सर तुसी होटल दे बाहर नहीं जा सकते विदाउट सिक्योरिटी तुसी है मैं क्या पर मैं कितना की है मतलब आई हैव ऑलवेज बीन अ वेरी फ्री नहीं सर तुसी बट दैट इज लाइक पीपल थॉट के दिस हैपेंड ओवरनाइट बट इट टुक इयर्स एंड इयर्स ऑफ वर्क एंड दैट वन थिंग व्हिच हैड टू स्पार्क इट स्पार्क राइट देयर एंड देयर बट यू नो मास्टर शेफ वाज आल्सो नॉट इजी फॉर मी बिकॉज मैं मेरी हिंदी इतनी बढ़िया नहीं सी हूं तो मैं टेक फुल प्राइड इन माई हिंदी क्योंकि असी इंग्लिश या हिंदी दे विच मायर स्कूल च नहीं हो गए घरों नहीं हुए सो यू वर्कड ऑन इट आई हैड टू वर्क ऑन इट क्योंकि मेरे को ना चॉइस कोई नहीं सी क्योंकि इतने ना लोकी ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਵੀ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋ ਨਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਫੋਟੋ ਲਗਾਈਏ ਇੱਕ ਸਟਾਰ ਅਨੀਸ ਦੀ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਬੋਲੋ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵਰਡਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਰੀ ਗੋਰੀ ਆਡੀਅੰਸ ਹੈ ਸਾਰੇ ਇੰਡੀਅਨਸ ਇੰਡੀਅਨਸ ਵਿੱਚ ਯੂ ਨੋ ਯੂ ਕਾਂਟ ਜਸਟ ਸਪੀਕ ਇਨ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਟੈਲ ਦੈਮ ਦੀਸ ਆਰ ਦ ਬੁੱਕਸ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਆਇਕਨਿਕ ਬੁੱਕ ਬਿਕਾਜ਼ ਦਿਸ ਗਾਟ ਬੈਂਜਮਿਨ ਫ੍ਰੈਂਕਲਿਨ ਅਵਾਰਡ ਵਨ ਆਫ ਦ ਫਰਸਟ ਕੁੱਕ ਬੁੱਕਸ ਇਨ ਦ ਵਰਲਡ ਟੂ ਗੈਟ ਦੈਟ ਅਵਾਰਡ ਬਿਕਾਜ਼ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਹਾਣੀਆਂ ਲਿਖੀਆਂ ਸੀ ਐਵਰੀ ਰੈਸਪੀ ਫਾਲੋਜ਼ ਵਿਦ ਅ ਬਿਗ ਸਟੋਰੀ ਅਬਾਊਟ ਲਾਈਫ ਅੱਛਾ ਬਟ ਆਈ ਵਾਸ ਜੋ ਮੈਂ ਹੱਥ मैजिक रोलिंग पिन एक मुंडे की कहानी है जुगनू
जिन्होंने गोल रोटी बनानी आती है, फिर बच्चे उसका बेलन चोरी कर लेते हैं। ओह माय गॉड, तो वो कहता है हुण मैं रोटी नहीं बना सकता, मेरा बेलन चोरी हो गया। एंड आई देन रियली हाउ वांट टू रीड इज दिस. ग्रैंड टेल्स हिम कि जादू दिल च होता है, बेलन च नहीं होता। एंड देन ही थिंक्स अबाउट दैट एंड ही रोल्स अ परफेक्ट राउंड ब्रेड लाइक अ फुल मून। दिस इज व्हेन आफ्टर मास्टर शेफ आई कलेक्टेड लाइक ऑल द इयर्स ऑफ रेसिपीज, आई स्टार्टेड डॉक्यूमेंटिंग देम, द जर्नीज ऑफ दिस कंटेस्टेंट्स। आई पुट अ फुल बुक टुगेदर, सोल्ड आउट, इट वाज अमेजिंग। बट दिस इज ऑल डन इन दिस हाउस। उत्सव वाज अ वेरी स्पेशल प्रोजेक्ट बिकॉज आई डिड इट फॉर प्राइड, बिकॉज मैं लगता सी कि इंडियन कुक बुक हाली भी लोगों के दिमाग चुनता है कि $2 दिया, $10 दिया। मैं क्या एक एवो जी चीज़ बनानी है जो लोग खरीद ना सक, उसकी प्रेस्टीज वैल्यू होनी है। मैंने 12 साल लगे जी बनाने। दिस इज अ पोइट किताब और कविता, जस्ट मैं कविता। पोएट्री. आई लव द नेम, द वे यू स्पेल्ड इट. बड़ा फायदा जी अमृतसर के बच्चों को, स्पेलिंग गलत मत लिख देना, फिर भी कोई सेंस बन जाती है। दिस And इज माई I फर्स्ट have this पिक्चर। book signed by you. I forgot to Absolutely bring happy. it today, but We came this. for the screening of the movie. Yeah. So this is the time when my father had passed away, and my left hand was totally injured, so I couldn't move it. I couldn't hold anything. अच्छा. काफी इन्होंने काट कर काफी सर्जरीज की थी ऐसी मेरी। दिस इज इन हैपनिंग इन 2015, सो इट वाज अ वेरी डार्क टाइम फॉर मी बिकॉज डॉक्टर सेड फॉर यू टू हील तो नो 1 महीना कुछ नहीं करना, तुसी यू कांट लिफ्ट एनीथिंग, यू गॉट टू वर्क ऑन एक्सरसाइजेस एंड यू गॉट टू फाइंड अ वे टू मेक देम लाइक स्ट्रॉन्गर। फिर मैं एक नॉवल लिखी सी, मेरे को कहानियां राइट हगियां सी। एक एक विडो होंगी है वाराणसी के विच, उन्होंने एक छोटी जी कुड़ी होंगी है, रस्सी चलती है, प्रॉमिस कर दिया है कि ऐसा होली इकट्ठे खेलेंगे। वो कहती है मैं होली नहीं खेल सकती। पूरी 1.5 घंटा उसके बारे नॉवल है, इतनी मोटी नॉवल है। Yeah. इट वाज द वन ऑफ बेस्ट सेलिंग नॉवल्स। I've read फिर the उसके बाद book एक and I've फिल्म seen बनाई। the movie. Then it was movie turn हुई है. I was there at the premiere. यस कमाल दी यस चीज़ है कि you know the way वो थोड़ी debut movie है, unbelievable है. डेब्यू फीचर फिल्म, नॉट आई हैव मेड लॉट ऑफ Okay, फीचर. डॉक्यूमेंट्रीज हाँ बिफोर दैट, ठीक है, बट वो डेब्यू थोड़ी फीचर। बायोपिक भी. प्लीज गिव अस द सिंपलेस्ट मैसेज जरा तुसी बायोपिक च दिता. वी हैव टू टेल दैट. मेरा है वे कि यू नो व्हेन वी आर इन लाइफ देयर विल बी लॉट ऑफ, नॉट एवरीबॉडी वांट्स यू टू बी सक्सेसफुल। पीपल अराउंड यू इवन हु वर्क विद यू, दे वांट यू टू फेल। एंड दिस वाज वेरी शॉकिंग फॉर मी, व्हाई आर वी नॉट लिफ्टिंग ईच अदर अप, व्हाई आर वी सो कंसर्न कि एनो डिगा दी थल्ले। एंड आई फील कि उधर एक पूरी एक बहुत पुरानी एक फ्रेज है, दे केम टू बेरी मी दे फॉरगॉट आई वाज अ सीड, कि मैंने दफनान वास्ते आया सी और भूल गए कि मैं एक बीज सी। मैं तो दफनान की वेट कर रहा था, मैं कद दफनाया जावा तो मैं कद बूटा बनना। सो आई फील दैट यू नो इवन द गुरु से कि ओदा भी धन्यवाद करो जो तुहानू चुकदा है, ओदा भी धन्यवाद करो जो तुहानू दफनान की कोशिश करता है, क्योंकि तुहानू किस तरह पता लगे तुहाडी किन्नी ताकत है उठन की। वरना तो आई वुड नॉट, आई एम नॉट एट ऑल एम्बिशियस, आई एम टोटली ईजी गोइंग। आई वॉज हैप्पी विद किटी पार्टीज ऑल्सो, आई वॉज हैप्पी विद ऑल दिस टैग्स इन द वर्ल्ड ऑल्सो। आई थिंक दैट इज वॉट लेड अस टू दिस पॉइंट वेर आई एम टॉकिंग अबाउट के If I had not struggled so much and worked so hard for even smallest achievements, I would have given up at many terms. बहुत समय गिव अप करता, पर देना सी नहीं, इतनी दूर पहुंचे हैं, वाहेगुरु ने कोई ना कोई थोड़े से रास्ता बनाया हुआ है, तो बट थोड़ी वेट ही सो करे क्योंकि बिकॉज़ यू नो रास्ता। ए लगदा है कि ड्राइव जेडी है थोड़ी हैगी है कि टू प्रूव योरसेल्फ बिकॉज़ यू हैड टू वर्क सो हार्ड. इज दैट द ड्राइव, द बेसिक जड़ा एनर्जी मिलती है एवरी मॉर्निंग व्हेन यू गेट अप एंड से कि मैं कुछ करना है. बिकॉज़ राइट नाउ आल्सो यू वर्क 18 टू 20 आवर्स. आई एम लाइक अनबिलीवेबल. सोंदे कदों मैनू पता नहीं. मेरे कंप्यूटर तैयार लगा हुआ है, गड्डी का आगा सी पापा दी, मैं रखे हुआ है अपने को, 20-22 साल हो गए हैं। आई जस्ट फील दैट यू हैव टू बी वेरी रिस्पेक्टफुल, स्पेशली व्हेन यू आर कल्चरल रिप्रेजेंटेशन, यू हैव टू बी वेरी थॉटफुल बिकॉज देर मेनी कल्चर्स विच आर बेस्ड ऑन लाइक यू नो राइट. वट यू से यू कैन रिप्रेजेंट। सो आई ऑलवेज से वन थिंग दैट People know the vastness of how big India is, but people do not understand the depth of India. Because onno to see koi bhi project karte ho, you're talking about the depth of the country, that how a child who was not totally able was pushed and supported so much for the family. That बस मेरा बच्चा खुश है, but I just feel that that's very rare and that is the Indian fabric That which is gives true. motivation कि That मैं is true. 18 to weekend तक काम करा हाली non-stop. That Feed is India, true. I've changed my body clock because I had to do Feed India. Let me take a short break here.
welcome back everyone and Vikas thank you so much for being here assi jehdi ya utsav main thoda dekha hai ki it's like a granth it's so comprehensive tell me more about that book it's about indian festivals rituals traditions oh main document karna chahnda si pure india de in all the different faiths in all the different sensibilities ingredients ke use hunde hai puja vaste kitni research honi hai ide back te haan ji puri puri phd hai puri ते इट वाज 2400 पेजेस ते होया सी ये डॉक्यूमेंट डिसाइड हुई सी कि इतनी किताब होएगी 2400 पेज थी बट आई हैड सबमिटेड 1.5 लाख फोटो व्हाट आई डॉक्यूमेंटेड फ्रॉम हिजड़ियाना फेस्टिवल्स टू साउथ द फेस्टिवल्स टू नॉर्थ ईस्ट द अननोन ट्राइबल फेस्टिवल्स मतलब यू कांट इवन इमेजिन द अमाउंट ऑफ द डेप्थ इन एवरी चैप्टर एंड आई सेड कि नाउ दिस हैज टू बी सच एन एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट दैट पीपल ऑफ कोर्स आई एम गोना पुट लिटिल बिट लेटर आई एम गोना पुट दिस एंटायर थिंग ऑनलाइन because I want more our kids or their next generation also know about this but the significance of every festival I don't see ki koi edi comparable book hoegi I don't see any you know if there is it's reference nahi hai but even if you look at the cover if you look at the cover this was shot right on Yamuna river and the backdrop is a reflection of Taj Mahal oh wow and yeah we went illegally to shoot this picture with boatsmen and all these people on the boat and a photographer and we were hiding all night that we are but then let's book. yeah you I have seen that video jado tusi isi granth nu in a way thodi research of 12 years you take it to queen and you present it that's like a moment haan ji important si mere waste because I feel that you know we need to present our culture to the highest dignitaries in the world ji and to present a celebration of a common man which I consider we all are and to say that you know this is what the true strength comes from so mere waste bahut important day si ho and I think of course president barack obama was given a copy at the white house bada mashhoor hoya si that you cooked for them or something was there haan ji main kafi bar inna de events host kitte hoye acha re-election campaigns that we like I was also doing for first this is of course mr bachchan but I was also thinking that when we are doing a book like this we should be able to say that this is as the mr ban ki moon from united nations but I was also very clear that when we are presenting a book like of that caliber we should also do it in highest possible dignity ha no, so the book making of the book it's a handcrafted book every page is stitched it's most of the things are giving it to His Holiness the Dalai Lama was the most powerful moment really? We had a meeting of 2 hours to discuss that how I've captured the Tibetan Indian culture in the book and he was surprised that how much of dedication and integrity goes into creating something of this caliber बिल्कुल सो मज़ा किनू आया मिलकर बहुत सारिया सैलीब्रिटीज नाल मैं थोड़ी पिक्चर्स देखी आई डोंट नो वेदर वी हैव ऑल ऑफ दैम हियर आई मीन विद पोप यू हैव यू जस्ट किसिंग हिज पोप्स हैंड होर की हो सकता है पहुँचते किमें हो तुसी सारिया नू एंड किनू मिलकर बहुत मज़ा आया सबसे ज्यादा मज़ा तो मेरे को दलाई लामा जी को ही होता है मेरा ऑलवेज एवरी टाइम आई मीट हिम आई फील लाइक यू नो देयर इज अ सर्टेन समथिंग ही इवोक्स इन मी एंड आई हैव नोन हिम पर्सनली फॉर सिंस 2007 acha and from new york and how I have was feeling so badly in any business I was doing nothing was working and he told me that you know whenever something is ending it's also setting you free wow when you're failing it means that you've got to find a new journey and this is what words came from him so mere waste he's a very important leader for me and so he inspired you and he motivates through the years jis tarah tusi keh rahe ho par tusi ted talk bhi ditta hai and you know maze di gal ke thonu introduce kar rahe hain shahrukh khan aur ted talk de vich tusi kafi badi motivating ted talk hai oh ma'am I've heard that it's you know one of the very favorite ted talks of many people because it's short and sweet and it's like message goes right away so another thing tusi hun jithe pahunche ho quickly I want to reach there kyunki pichle show to pehle vi main jadon vi thode naal gal karan di koshish karti si you were always working because how do you do it main te itthon ja ke na hale ki main bahut thoda kaam karti hu fir vi main ja ke aaram naal dangi ji main pata nahi kinna kaam karke aa gayi ha so how do you do that ki tusi 18 to 20 hours you just working hun jada feed india project hai jada tusi itthon manage kar rahe ho please mainu ode bare dass so feed india started on april 1st by a spam email where somebody had sent ki india's lockdown shuru ho gaya the of old age homes bahut problem aa rahi khane di and I just tweeted me ka you know
इफ एनी वन नोज एनी प्लेसेज विच नीड फूड और राशन प्लीज लेट अस नो एंड वी विल फाइंड समथिंग वे टू गेट दम ड्राई ड्राई राशन. व्हेन यू से अच्छा ड्राई राशन, आटा, चावल, दाल, चीनी है वो बेसिक बेसिक अमेनिटीज होंगी किचन दी थोड़ी. चीनी, चाह पत्ती, मसाले, दैट्स बेसिक. शुरू तो छोटे जे किता एंड देन सडनली इट वीट हैड द बूम मोमेंट व्हेन इट बिकेम सो वायरल दैट द न्यूयॉर्क टाइम्स डिड अ कवर स्टोरी ऑन अमेरिकन एडिशन एंड इंटरनेशनल एडिशंस. एंड देन इट जस्ट बिगेन टू मल्टीप्लाई. NDRF, नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स, विच द गवर्नमेंट बॉडी विच केम इन एंड दे बिकेम द बैकबोन ऑफ द इंटायर ऑपरेशन. कि कितने भी कुछ भी वे इवेंट्स अरेंज करने हैं, दीज आर द गाइज, दे वर ऑल अरेंज बाय देम. घर समान पहुंचाना है, लोगों ने पहुंचाना है. तो करते करते एक टाइम पे यू नो थिंग्स वर मल्टीप्लाइंग लाइक एनी मेयर सी बरकत कहते हैं. आई वुड ऑलवेज कॉल द वर्ड बरकत. हाँ बरकत इट कैप बिकमिंग मल्टीप्लाइंग के जितने तुम प्लान किया 1 मिलियन मील्स और इन्नी रब की देन हुई कि थोड़े को 10 मिलियन मील्स थोड़े को तैयारी होगी. वाह एंड वी ऑलरेडी क्रॉस 55 मिलियन मील्स टिल नाउ. प्लस होने ऑलमोस्ट 1 मिलियन के करीब करीब अच्छी मिठाई के डब्बे वंडे हैं दिवाली के इन सो मेनी डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया. सो बट गुड, दैट सो मेयर दिस इज ऑल्सो लाइक दिस इज गॉड वॉज ग्रेस. कनेक्टिंग हाँ विद जी ऑल द बिल्कुल पीपल. बिल्कुल, आई एम श्योर दिस इज, इस तरह कल्ला एक इंसान नहीं कर सकता. पॉसिबल ही नहीं है. बट इट्स ऑल्सो वन मोर थिंग विच आई वॉन्ट टू टेल पीपल विच पीपल फाइंड इट वेरी डिफिकल्ट. आई कीप सक्सेस एंड फेलियर बोथ अवे फ्रॉम माई सेल्फ. अच्छा आई डोंट गेट अट्रैक्टेड टू सक्सेस. यू नो पिछ लास्ट कल इवेंट फॉर एलिजिबिलिटी फॉर ऑस्कर्स, फर्स्ट मूवी थोड़ी पहुंच जाए उत्थे. हाँ एंड आई आई मीन हैव डिसाइडेड दैट इट्स ऑल्सो देर इज अ लॉट ऑफ कर्टन्स ऑफ फेलियर अराउंड द सक्सेस एंड देर इज लॉट ऑफ कर्टन्स ऑफ सक्सेस अराउंड फेलियर. So not to get disillusioned by that. My work is that I have to constantly create, and I hope my mother remains healthy. And she, I have to. बाकी मैं नहीं किसी परवाह नहीं करता, which is very people who work नहीं they know it. मैंने सिर्फ डर मम्मा तो लगता है. मैं आठ पूजा भी काट ही करना. मैंने सिर्फ यही होता है कि मम्मा नो वट एवर आई डू कि आई फील कि शी शुड बी प्राउड. शी हैज स्ट्रगल्ड, वर्कड हार्डर, सैक्रिफाइस्ड मोर देन मी. And she deserves everything to be happy. There's so many calls coming, Vikas. I'm so sorry I couldn't take them because और मेरे परिवार वाले सारे समझते हैं, वेट कर रहे ने, बट वो समझणगे कि यू नो वी रियली वॉन्ट टू हेयर यू बिकॉज तुसी साढ़े गेस्ट हो अज और सारा परिवार थानू सुन रहा है. सो क्विकली टू एंड दिस, जिस तरह तुसी मामा नू याद कर रहे हो, इन्ना कुछ तुसी अचीव कर लिया, एक फुलफिलमेंट हैगी है? नहीं. नहीं है हले. बट की कहोगे उस मुंडे नू जेड़ा 10 11 साल दा सी और यू नो बुली भी हुंदा सी एंड डिडंट लाइक के हर वेले या सिमथी है या बुली है, उनू की कहोगे? मैं उन्होंने कहूंगा सबर रखे. अगर तू ज्यादा पोछा ना बने, अगर जल्दी तू इतनी जल्दी रो पा ना, रोई ना, दुनिया ने अली बहुत रोना है. ओ तू बट तेनों फुलफिलमेंट वक्त की करने लगता है है. किदे चाहेगी? कुछ है विजन के उस वो मिलेगा तो फुलफिलमेंट होगी? किसनों को कह रहे हो फुलफिलमेंट फिर की पता नहीं, है? मुझे नहीं पता. मुझे मैं परवाह भी नहीं करता उसकी एनी मोर. मैं परवाह भी नहीं करता. अगर नई फीचर फिल्म्स आ रही है, इतनी बड़ी बड़ी डॉक्यूमेंट्रीज आ रही है, अगले साल तो उसे देखना कि द वर्क, द बुक्स विच आर बीइंग प्रोड्यूस, द PhDs विच हैव बीन रिसर्च, द काइंड ऑफ रेस्टोरेंट्स विच आई एम कमिंग अप विद, द काइंड ऑफ न्यू फाउंडेशन वर्क ऑफ फीड इंडिया, दैट यू नो इंडिया पीपल लाइक अस एज लीडर्स वी शुड बी एबल टू अंडरस्टैंड दैट व्हाई इंडियन हंगर इंडेक्स इज सो हाई इन द वर्ल्ड. वी शुड पंजाबी बी वन विद अ पार्ट ऑफ द सोल्यूशन. असि पंजा जिस शहर तो आने उत्थे कोई भुखा नहीं सुनता. वाई कॉन्ट दिस मॉडल बी अपलाइड टू मोर सिटीज अराउंड द कंट्री. राइट हाली किस तरह फुलफिलमेंट हो सके? तो रोज 24 घंटे तुम्हें इन्नी ईमेल्स आदि लोगों की ऑफ टेलिंग यू द प्रॉब्लम्स. आई थिंक कॉन्स्टेंट देन फुलफिलमेंट के बाद ना बंदा एक चीज होंगे रिलैक्स करता है. दैट्स डोली इट. पे जनरली गल होती है सो वो मैं फुलफिलमेंट करना दी कमी चाहूंगा. सिर्फ इंडिविजुअल लेवल ते नहीं है, दुनिया वास्ते कुछ करन दे विच जड़ी है वो हाले अग मतलब बरकरार रखी हुई है तुसी. बिल्कुल. लास्ट कलर यू नो हाउ मेनी थिंग्स वर रिफॉर्म फॉर विडोज, यू विल बी सरप्राइज्ड. तो सी जो फोटोग्राफ्स दिखा रहे थे, दीज आर ऑल दी आश्रम्स विच आई टेक केयर ऑफ लिटिल बिट इन माई बेस्ट कैपेसिटी. बट इट वॉज नॉट जस्ट अ फीचर फिल्म तो बनाती स्टोरी वास्ते. आई फेल्ट द पेन ऑफ द विडोज एंड दैट्स व्हाई या आई मेड इट. इवन एंड वी यू वांट टू करंट इंपैक्ट. यू नो यू यू डन समथिंग जेड़ा करंट है. बिकॉज़ आई एम सो सॉरी देयर इज नो मोर टाइम लेफ्ट, पर आई एम कीपिंग अ स्कोप, आई नो यू वेरी बिजी, कि जो इंस्पिरेशनल थोड़े होर काम आ रहे हैं ना, वी विल गेट अनदर चांस टू टॉक टू यू. पर इतने अज वास्ते
ਬਹੁਤ ਗ੍ਰੇਟਫੁਲ ਹੈਗੇ ਆ ਉਸ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਕੱਢਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਫੀਡ ਇੰਡੀਆ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦੇ ਮਿਡਲ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਮਤਲਬ ਮੈਨੂੰ ਘੰਟਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਦਿਨ ਸੋ ਚੜਿਆ ਲਈ ਮੇਰਾ ਪੂ ਦਿਨ ਚੜਿਆ ਹੈ। ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਨ ਚੜਿਆ, ਆਈ ਰਾਈਟ। ਸਟਾਰਟ ਵਰਕਿੰਗ ਫॉर द ਫੀਡ ਇੰਡੀਆ ਏਵਰੀ ਸਿੰਗਲ ਡੇ ਫॉर ਯੈਸ 7 months ਨਾਓ। ਯੈਸ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਵਿਕਾਸ ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਐਵਰੀਵਨ ਫॉर ਜੁਆਇਨਿੰਗ ਅਸ। ਸੌਰੀ ਆਈ ਕੁਡਨਟ ਟੇਕ ਕਾਲਸ ਥੈਂਕ ਬਟ ਆਈ ਨੋ ਯੂ ਵਿਲ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ। ਬਾਏ ਬਾਏ। ਅੱਜ